वालेकुम कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे आज मैं मलाई से देसी घी बनाने का तरीका बता रही हूँ ये मलाई मैंने जब दूध बॉयल करते हैं तो उसके ऊपर जो मलाई आ जाती है तो उसको मैं निकाल के तो एक बर्तन के अंदर जमा कर लेती हूँ और उसको मैं फ्रीज़र के अंदर फ्रीज़ कर देती हूँ और जब ये फिर इकट्ठी हो जाती है ज़्यादा सारी मलाई तो इसको फिर मैं एक बर्तन में डाल के तो इसको फिर मैं पकने के लिए रख देती हूँ तो आज आप देखिएगा कि घर में जो देसी घी कैसे बनाते हैं इसके नीचे मैंने आग जला दी है और बिल्कुल दम वाली फ्लेम के ऊपर मैंने इसको रख देना है और ये खुद ब खुद ही पकता रहेगा और इसके अंदर से ये जो दूध होता है एक्स्ट्रा ये फिर पक पक के खुशक हो जाता है और फिर उसके अंदर से देसी घी निकल आता है तो ये काफ़ी लंबा प्रोसेस है तो मैं आपको जो है ना साथ साथ इसका बताती रहूँगी ये मलाई सारी पिघल गई है और अब ये स्लो आपके ऊपर आस्ता आस्ता पकता रहेगा खुद ही पक पक देख ले कितना गाढ़ा हो गया ये बस अब इसके अंदर से घी जो है निकलना शुरू हो चुका है तो भी ये सारा सूख जाएगा दूध जो है सारा जो है सूख जाने तो फिर घी आदा हो जाएगा इसके साथ मलाई के अंदर से निकल आया हुआ अब इसको अच्छी तरह ब्राउन कर लिया हमने ताकि जो और भी है वो भी बाहर आ जाए घी हमारा पक के तैयार हो गया अब मैं इसको ऊपर ऊपर से घी को निकाल लूँगी और ये बिल्कुल रेडी है ये देसी घी हमारा बना है जो कि मैंने घर की मलाई से बनाया आप भी जो है मलाई इकट्ठी कर लिया करो तो और इसको कोई ज्यादा उसको कोई ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है पतीली में डाल के तो हल्की हाथ के ऊपर उसको रख दें खुद ही ये तैयार हो जाएगा देर लगती है लेकिन ये प्योर घी बन जाता है मेरा आज की वीडियो तब तो इतनी है ओके अल्लाह हाफिज़ दुआ में याद रखें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें अल्लाह हाफिज़